नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मोटो कार इन्फो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों हमने अभी तक बहुत सारी वीडियो बनाई हैं कार से रिलेटेड, और अब हमने सोचा कि हम बाइक की भी वीडियो बनाएंगे। तो आइए दोस्तों, हम सबसे पहले बनाते हैं। ये हमारी रॉयल इनफील्ड है, आगे दिखाओ ज़रा। सबसे पहले हम बनाएंगे रॉयल इनफील्ड की। तो दोस्तों ये हमारी रॉयल इनफील्ड है, बहुत अच्छी बाइक है। तो दोस्तों हम इस बाइक के बारे में आज बात करेंगे, इस बाइक के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों ये बाइक जो है दुनिया की फेमस बाइक है और बहुत ही पुराने ज़माने से चलती आ रही है। और दोस्तों अब ये नई बाइक है, इसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया गया है पुरानी के मुकाबले। तो दोस्तों इसमें एक जो दिक्कत महसूस हुई है वो मैं आपको आज शेयर करना चाहता हूँ, क्योंकि इसमें एक दिक्कत है। बाकी बाइक ठीक है, लेकिन इसमें एक दिक्कत है, वो दिक्कत मैं आपसे आज एक शेयर करना चाहता हूँ। तो आइए दोस्तों हम आपको बताते हैं कि वो दिक्कत क्या है। तो आइए दोस्तों, शुरू करने से पहले दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें, क्योंकि आपको सारी वीडियो मिलती रहें। तो दोस्तों सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों शुरू करने से पहले सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए दोस्तों हम बताते हैं कि इसमें एक दिक्कत क्या है। दोस्तों ये इस गाड़ी का इंजन है, ये इस गाड़ी का इंजन है 350 सीसी का। तो दोस्तों इसमें एक दिक्कत है। देखो माइलेज की कोई दिक्कत नहीं है, पहली बाइक के मुकाबले माइलेज अच्छा देती है। इसका मैंने एवरेज भी चेक किया था, इसका 45 तो है ही है। लोग कहते हैं इस वाली ही बाइक का, नई वाली का, कि ये माइलेज नहीं देती। ऐसा नहीं है दोस्तों, सही तरीके से चलाओ माइलेज ज़रूर देगी, क्योंकि मैंने इससे खुद ही 45 का माइलेज लिया है, 45 प्लस ही लिया है, क्योंकि मैंने चलाई है। लेकिन इसमें मुझे एक जो दिक्कत महसूस हुई है वो दिक्कत है इसमें। वो दिक्कत क्या है दोस्तों? वो दिक्कत है इसमें टेबिट की आवाज़। इसमें एक टेबिट होते हैं, उस टेबिट की आवाज़, वो टेबिट की आवाज़ जब शुरू में गाड़ी ठंडी होती है तब तो आती नहीं है, लेकिन जैसे धीरे धीरे गर्म होती है बाइक, वो आवाज़ बढ़ने लगती है। और कहा जाए कि एक बार ही जब बिल्कुल पीक पे आ जाती है, बिल्कुल ज़्यादा चल जाती है और ज़्यादा जाम जूम में चल जाती है, तो वो आवाज़ बहुत ज़्यादा बन जाती है। तो दोस्तों वो दिक्कत इसमें हमने पता करा था वो क्यों है, कैसे है, तो उसी बारे में आज बात करें। दोस्तों वो दिक्कत क्या है? वो दिक्कत ये है कि जो इसमें टेबिट होते हैं वो होते हैं हाइड्रोलिक, जो कि ऑयल के प्रेशर से चलते हैं। और जो पुरानी जो बाइकें होती थी उसमें होते थे मैनुअली, उन्हें कितना ही टाइट कर लो, कितना ही ढीला कर लो, उस हिसाब से। इसमें क्या होता है, इसमें एडजस्ट होते हैं अपने आप, लेकिन वो प्रॉपर ठीक से काम नहीं करते हैं। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ दोस्तों कि इसमें एक ये दिक्कत है, और ये दिक्कत ख़त्म नहीं हो रही। इसकी मैंने कई बार शोरूम पे भी ट्राई करा, उनसे भी पूछी कि भाई इसमें इस तरह से होती है। कह रहे हैं जी इसमें हाइड्रोलिक होते हैं और वो इसमें ऐसा ही रहेगा। तो दोस्तों वो एक आवाज़ बहुत बुरी लगती है जो आती है इसमें, छन छन की आवाज़, वो एक बहुत बुरी लगती है। और दूसरा, बहुत से क्या करते हैं कि ये साइलेंसर चेंज करवा देते हैं। जब ये साइलेंसर चेंज हो जाता है तो वो आवाज़ कम हो जाती है, क्योंकि आवाज़ साइलेंसर की आती है ज़्यादा, उसकी कम हो जाती है। तो दोस्तों मैंने तो साइलेंसर नहीं चेंज कराया है, क्योंकि मुझे शौक़ भी नहीं है साइलेंसर चेंज कराने का। तो दोस्तों इसमें कि मैंने कमी दिखाई दी है, तो ये कमी दूर कैसे हो, तो मुझे तो लग रहा है कि सर मुश्किल है ये कमी दूर हो नहीं पाने की, क्योंकि हाइड्रोलिक जैक है, वो अपने आप ही काम करेंगे जितना करेंगे। ऐसा नहीं है कि भाई हमने एडजस्ट कर सकें। तो दोस्तों आशा करता हूँ कैसी लगी वीडियो, कमेंट करके ज़रूर बताइए। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। जय हिंद दोस्तों, जय